हाय एवरीवन, आप सभी को और एक न्यू वीडियो में स्वागत है। तो दोस्तों, हम लोग फ्लिपकार्ट से एक बोट का एयरबड्स मंगाया था जो कि आ चुका है, आप लोग देख ही सकते हैं। तो इस फ्लिपकार्ट वाले बॉक्स को साइड करते हैं और देख सकते हैं कुछ इस टाइप का आया है। तो देख सकते हैं कौन सा मॉडल है, बोट्स 161 जो कि देख सकते हैं। और यहाँ बॉक्स कुछ इस टाइप का आप लोग देख ही सकते हैं। और यहाँ लिखा गया है कि 10 मिनट अगर आप लोग चार्ज कीजिएगा तो 180 मिनट चलेगा, मतलब 3 घंटा। तो आप लोग इसको खरीद सकते हैं गेमिंग के लिए। तो चलिए फटाफट से अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या क्या है और कैसा लुक है। तो चलिए फटाफट से खोलते हैं। तो इसको चलिए खोलते हैं गाइस। तो देखिए ये बॉक्स कुछ इस टाइप का आता है। तो इसको सबसे पहले तो आप लोग को यहाँ पर खोलना पड़ेगा। तो चलिए खोलते हैं। तो खोलने के बाद कुछ इस टाइप का ब्लैक बॉक्स आएगा, इसके अंदर कुछ भी नहीं है। तो इसको साइड रखते हैं। तो सबसे पहले तो आप लोग को एयरबड्स देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि इसको भी साइड में रखते हैं और देखते हैं इसके अंदर आप लोग को क्या क्या देखने के लिए मिल जाएगा। तो देख सकते हैं ये फोम का क्या है, और यहाँ पर देख सकते हैं ज्ञान की बात, यहाँ सारा कुछ लिखा हुआ है। तो आप लोग पढ़ सकते हो। तो इसको आप लोग जब खरीदिएगा तो देख लीजिएगा, यहाँ बहुत सारा दिया गया है इसका बारे में। तो यहाँ कुछ भी नहीं है, सारा कागज़ पत्र इसका है। और यहाँ पर कुछ अच्छे अच्छे स्टिकर आप लोग देख सकते हो। उसके बाद यहाँ पर शायद से ये केबल होगा जो कि इसको चार्ज करने के लिए मिला होगा। तो देखते हैं इसके साथ कौन सा चार्जर मिला हुआ है। तो देख सकते हैं ये टाइप सी का एक केबल मिला हुआ है। तो आप लोग इसको यहाँ पर रख देते हैं। अब चलते हैं बोट्स का एयरबड्स की तरफ कि क्या है इसमें। तो चलिए इन लोग को साइड करते हैं, उसके बाद देखते हैं। तो देख सकते हैं कुछ इस टाइप का लुक है। तो इसको ओपन करते हैं। तो ओपन करते ही देखिए लाइट काफ़ी अच्छा जल रहा है, क्योंकि ये गेमिंग है तो गेमिंग वाला फील दे सकता है। उसके बाद यहाँ पर देखिए 2 दिया गया है और इसी के अंदर देख सकते हैं आप लोग दिया गया है। और इसका लाइट काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगा मुझे। तो आप लोग इसको खरीद सकते हैं। तो आई होप आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा। तो वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब।